छोटी छोटी साधनाएं मैं आपको बताऊंगी, इसीलिए आप पूरी वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए मैं बताती हूँ। बटुक भैरव जी को शिव जी का अवतार माना जाता है, शिव जी का अंश माना जाता है, इसीलिए उनको शिवांश भी कहा जाता है। जो बटुक भैरव जी है ना, ब्रह्मा के प्रतीक भी माना जाता है। एक कथा अनुसार ब्रह्मा जी ने एक बार ना शिव जी को अपमानित कर दिया था और शिव जी को बहुत क्रोध आया था, और शिव जी की क्रोध से ही बटुक भैरव जी का प्राकृत्य हुआ। तो सोचो, शिव जी के क्रोध से प्राकृत्य हुआ तो कितनी शक्तिशाली होंगे बटुक भैरव जी, आप सोच सकते हो ना, उनका ऑरा कितना कितना स्ट्रांग होगा। जैसे हम लोग साधना करते हैं ना शिव विद्या की, तो पंचदशी मंत्र जप करने के पहले प्रोटेक्शन के लिए हमें भी बटुक भैरव की साधना करना पड़ता है, उनको इन्वॉक करना पड़ता है, ताकि हम लोग प्रोटेक्टेड रहे, हमारी जो साधना है वो प्रोटेक्टेड रहे। तो आप सोच सकते हो कि उनका जो ऑरा है, उनकी शक्ति कितनी प्रभावशाली होगी। और एक कथा अनुसार एक ऋषि थे, उनका नाम था दधीची। तो दधीची जो थे वो शिव जी के परम भक्त थे। उनके घर में ही एक पुत्र का जन्म हुआ। अब पुत्र का जन्म हुआ है, मतलब ये ऐसा मत सोचो कि उन्होंने जन्म दिया, वो जैसे प्रकट होते हैं ना, जो अवतार है वो कभी भी जन्म नहीं होते किसी की कोख से, वो प्रकट ही होते हैं। तो वो प्रकट हुए उनके घर पे, तो उन्होंने पाला पोसा और उनका नाम रखा शिव दर्शन। तो शिव जी के वो परम भक्त थे, तो शिव जी ने उनको कहा कि इसका नाम जो है बटुक रखो, क्योंकि बटुक शिव जी का जो है बहुत प्रिय नाम था। तो इसीलिए उनका नाम पड़ा बटुक भैरव। पहले तो बटुक नाथ, और उसके बाद ग्रेजुअली वो भैरव बन गए, बटुक भैरव। तो जो बटुक भैरव है ना, उनका जो स्वरूप है वो शिव जी जैसा ही है। उनकी 4 भुजाएं हैं, 4 भुजाओं में त्रिशूल है, खप्पर है, खड़क है और मुंड माला है। और उनका जो वाहन है वो कुत्ता है, और वो शमशान में रहते हैं। वो भूत प्रेतों की अधिपति है, और साथ साथ में वो काल